यहाँ मंदिर में दाना चूख कर चिड़िया मस्जिद में पानी पीती है। यहाँ बुद्ध की उपदेश और ईसा मसीह की बलिदान की गाथा होती है। मैंने सुना है यहाँ राधा रानी की चुनरी कोई सलमा बेगम सीती है। फिर क्यों हो गए हम यूं जुदा कि आज जोड़ने की बात होती है। यहाँ मंदिर में दाना चूग कर चिड़िया मस्जिद में पानी पीती है। यहाँ बुद्ध की उपदेश और ईसा मसीह की बलिदान की गाथा होती है। मैंने सुना है यहाँ राधा रानी की चुनरी कोई सलमा बेगम सीती है। फिर क्यों हो गए हम यूं जुदा कि आज जोड़ने की बात होती है। यहाँ आसाम की चाय हो या दक्षिण के मसाले विदेशियों को आकर्षित करती है, तो हिमालय में स्थित वैष्णो देवी में चढ़ाए नारियल की पूर्ति केरल और तमिल जैसे राज्य से होती है। फिर क्यों हो गए हम यूं जुदा जुदा कि आज जोड़ने की बात होती है, जोड़ने की बात होती है। माननीय प्रधानमंत्री जी, आदरणीय मंत्री जी और मेरे युवा साथियों, मैं ममता कुमारी बिहार से इस युवा सांसद में अपने वक्तव्य को प्रस्तुत करने आई हूँ और मेरा विषय है कनेक्टिंग इंडिया ज्योग्राफिकली, इकोनॉमिकली एंड कल्चरली। इफ वी सी ज्योग्राफिकली, आई मस्ट से दैट इंडिया इज इन फैक्ट अ गिफ्ट टू वी ऑल इंडियंस विद अ वैरायटी ऑफ लैंडस्केप फ्रॉम द माउंटेन्स एंड प्लैट्यूज टू आइलैंड्स एंड कोस्ट, फ्रॉम द पेरिनियल रिवर्स इन द नॉर्थ टू कंसिस्टेंट रेन इन द नॉर्थ ईस्ट। But somewhere, we are still facing the problems of floods, droughts, poverty and hunger. This is where we need geographical connect to the region which is high in production, to the region where people die of hunger, to the state which can promote tourism, to the state which can offer investment. Economically, where India has always been a land of resources, where the north use it as a farming sector, to the south is growing as an economic hub. Where we have humans as a big, big economic resource, these human minds must get connected across the India to avail the resources, to avail the opportunities which is still untouched. Culturally, where India enjoys an amazing variety of language, religion, belief and faith system, there we also see that people fight to prove their culture above all. But ladies and gentlemen, in praise of diversity, let's not forget our similarity and remind the preamble, we the people of India. Along with connecting India geographically, economically and culturally, I must say that psychological connection must also be encouraged. Not only at the times of disasters and attacks, but also when India is at peace to use the full potential of the resources. I am proud that our Prime Minister has launched lots of schemes which focuses on inclusive growth by connecting India, be it Sagar Mala, Bharat Mala, GST or Digital India. His Man Ki Baat initiative, which was the foundation of this program, or Pariksha Pe Charcha initiative, which connect the students' mind to release the pressure before exam, was a phenomenal step. But since I'm here to provide solutions, I would add that more interstate programs and national programs must be encouraged, not only on debates, but on learning and respecting each other's dance, music, culture and sports. We use technology to call band and hartal. No, it's time we use technology to connect India. We need leaders at the village and community level as well, who work tirelessly to connect India by the guidance of the state and national counterparts. Because today when all this gets over, there'll be a choice of dinner that you and I can make. But still there are some peoples in our Indians who do not have the choice to eat tonight. It's high time that we connect and stand united till the time we feel geographically loved, economically interdependent and culturally trusted. I repeat, till the time we feel geographically loved, economically interdependent and culturally trusted. Thank you. To main in sare naujawan sathiyon ka aabhari hoon ki unhone mujhe aisa bada सवाल महत्वपूर्ण, फिर भी कुछ लोग उनको कहेंगे यार तुझे मौका मिला तो यही सवाल पूछ लिया क्या लेकिन मैं इसको बड़ा महत्व देता हूं और मुझे संतोष है कि इन बच्चों ने मुझको अपना माना और जो बात अपनी माँ से अपने पिता से पूछ सकते हैं, बड़ी बहन से पूछ सकते हैं,
वो आज उन्होंने मुझे पूछी, इस अपनापन का आनंद, इस अपना अपनेपन का आनंद कुछ और ही होता है जो मैं आज अनुभव कर रहा हूं। अब इसका जवाब देना मेरे लिए बड़ा मुश्किल है, इसलिए मुश्किल है कि रात को जागना कि सुबह जागना ये इशू है। अब मैं 50% तो अधिकारी हूं बोलने के लिए, लेकिन 50% नहीं हूं। 50% इसलिए अधिकारी हूं क्योंकि मैं सुबह बहुत जल्दी उठता हूं, इसलिए मुझे बोलने का हक बनता है। लेकिन 50% इसलिए नहीं हूं कि अब मेरी ड्यूटी ऐसी बन गई है कि रात को जल्दी सो नहीं पाता हूं, और इसलिए जो आदर्श व्यवस्था है उसका आधा तो परिपालन में करता हूं, लेकिन आधा मैं नहीं करता हूं। और जब मैं खुद नहीं करता हूं तो मैं कोई मॉरल अथॉरिटी के रूप में आपको नहीं बता सकता हूं। लेकिन आप भी जानते हैं कि दिन भर का काम, थकावट, अलग अलग मन के अंदर कुछ घटनाएं, पूरा दिन बीतता है, ये चीज़ें धीरे धीरे जुड़ जाती हैं, और होते होते आप कल्पना कर सकते हैं कि आपका माइंड, आपकी मनस्थिति कितनी एंगेज होगी शाम के समय। और रात को अगर आप पढ़ने के आग्रही हैं तो सोचिए, क्या सचमुच में आपका बिल्कुल मन एकदम खाली होगा? क्या नहीं होगा? प्री ऑक्यूपाइड बहुत सी चीज़ें होगी, बहुत सी चीज़ें भरी पड़ी होगी, और दिन भर की घटनाएं होगी तो उसका एक्शन रिएक्शन भी मन में चलता होगा। और इसलिए संभव है कि रात को आप उतना फोकस न कर पाते हो, संभव है, सबके लिए सत्य नहीं हो सकता। लेकिन ये सत्य है कि गहरी नींद के बाद, और मैं ये तो नहीं कहूँगा कि 3 बजे उठ करके पढ़ो, वरना फिर आप माँ को उठाओगे, माँ 3 बजे उठना है, चाय पिला दो लेकिन एक रीजनेबली सुबह सूर्योदय के पहले अगर तैयार हो करके पढ़ना शुरू करते हैं तो पूरी तरह आप बिल्कुल मन से एकदम तंदुरुस्त होते हैं। जैसे बारिश के बाद आसमान कैसा साफ नजर आता है, वैसा मन भी होता है। अब आप सोचिए उस समय जो आप पढ़ेंगे वो ज़्यादा रजिस्टर होगा कि नहीं होगा? और इसलिए हमारे यहाँ अनुभव से ऐसा माना गया, और दुनिया में भी शायद माना गया है, मेरे पास कोई साइंटिफिक एनालिसिस तो नहीं है, लेकिन जो माना गया है और जिसमें मेरा भी विश्वास है कि सुबह बहुत ही उत्तम कालखंड होता है, फ्रेश होते हैं, थकान नहीं होती है, और अध्ययन से ही शुरू करते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादातर विद्यार्थियों का प्रॉब्लम ये है। जरूरी नहीं है कि आपको रात को पढ़ना है या सुबह पढ़ना है, हर एक की अपनी विशेषता होती है, अपनी आदतें होती हैं, और आप जिसमें कंफर्ट हो वही करो। बोझ लेकर के अगर एग्जामिनेशन हॉल में गए हैं तो सारे प्रयोग बेकार जाते हैं। आत्मविश्वास लेकर के जाना है, जितना आत्मविश्वास भरा हुआ होगा आप बहुत सरल, और कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा जिसके टीचर ने ये न समझाया हो कि भाई 10 सवालों का जवाब देना है, तुम्हारे पास 1.5 घंटा है, तो ऐसा करो सबसे सरल है उसको पहले से लेकर और उसका जवाब दे दो ताकि कम समय में काम, ऐसा ही कहते हैं ना, ऐसा ही सिखाते हैं ना, 1, 2, 3, 4 कोई नहीं कहता है। 6ठे नंबर का सवाल ठीक लगता है तो पहले 6ठे का कर लो ताकि बाद में समय बच जाए। मैं भी आपसे कहूँगा कि हम एक बार सरल चीज़ को हाथ लगाएंगे तब तक आप एकदम से उसके साथ एकस्टम हो जाते हैं, तो आप बड़ी सरलता से चीज़ों को चलाते हैं। और इसलिए आत्मविश्वास बहुत बड़ी चीज़ है। एग्ज़ाम को ज़िंदगी में बोझ कभी बनने मत देना। अगर ये कर लिया तो मैं नहीं मानता हूँ कि आपको जो 2 मिनट शुरू में जाती है गड़बड़ कर जाती है। दूसरा, अगर फोकस एक्टिविटी है तो कठिनाई बहुत कम रहती है। कभी कभी क्या होता है, मन भटकने लगता है,
फिर लगता है कि ये क्या कर रहा है। अच्छा, उसने पहला सवाल उठाया, छोड़ो अगल बगल में कौन करता है, आपको क्या करना है उस पर ध्यान केंद्रित कीजिए। एक मिनट में आपका गाड़ी चलना लग जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा।